رباه عفوك إني للنور مدت يداي نزعت. الحمد لله الحمد لله على نعمك العظيمة وعلى آلائك الجسيمة. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا وقال محبوبنا صلى الله عليه وسلم أنا بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. بزرگان محترم عزیز دینی بھائیوں اور نوجوانوں اس وقت میں نے آپ حضرات کی خدمت میں قرآن کریم کی ایک مشہور آیت کریمہ تلاوت کی ہے. اس آیت پاک کا ترجمہ اور تفسیر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں انسان کو جو پیدا فرمایا, ذرا دھیان سے سنیے, بہت کام کی بات ہے. بے شمار نعمتیں دے کر دنیا میں بھیجا ہے, آنکھوں میں دیکھنے کی طاقت, کانوں میں سننے کی طاقت, دماغ میں سوچنے کی طاقت, ہاتھوں میں پکڑنے کی طاقت, پیروں میں چلنے کی طاقت, رہنے کے لیے اچھا مکان, اچھے ماں باپ, اللہ پاک فرماتے ہیں ہم نے انسانوں کو اتنا دیا ہے اتنا دیا ہے کہ اگر انسان پوری زندگی بیٹھ کر لکھنا چاہے, خدا کی قسم زمین اور آسمان کا پروردگار یہ کہتا ہے زندگیاں ختم ہو سکتی ہے, اللہ کی دی ہوئی نعمتیں ختم نہیں ہو سکتی. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث اس وقت میرے ذہن میں آئی, نعمتان مغبون فیہما کثیر من الناس الصحة والفراغ. ذرا دھیان سے سنیے, اللہ پاک کے رسول فرماتے ہیں کہ اللہ نے دو نعمتیں انسان کو ایسی دی ہیں, ایسے تو کروڑوں نعمت, لیکن دو نعمتیں کہ جس کے بارے میں ہر انسان دھوکے میں ہے. دو نعمتیں خاص طور پر فرمائی, کون کون سی دو نعمتیں؟ الصحت والفراغ, ایک تندرستی کی نعمت اور ایک فرصت کی نعمت. دو نعمتیں, ایک تندرستی اور ایک آدمی کے پاس ٹائم ہے, کچھ نہ کچھ کر سکتا ہے. یہ دو نعمتیں ایسی ہیں, میں نہیں کہتا, کون کہتے ہیں؟ ارے بولو, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. دو نعمت, ہر انسان دھوکے میں ہے. دھوکا کس کو کہتا ہے؟ اس کو ایسا ہے کہ یہ آنکھ, یہ کان, یہ دماغ, یہ ہاتھ, یہ پیر, یہ چلتے رہیں گے, یہ مجھے فرصت ملتی رہے گی. اللہ فرماتے نہیں, یہ ٹیمپرری اور بہت مختصر وقت کے لیے ہم نے آپ کو دی ہے. یہ آنکھ کی بات آئی تو میں آپ کو ایک حدیث سناؤں, ایمان تازہ ہو جائے گا, چونکہ ربیع الاول کا آخری جمعہ ہو سکتا ہے. پورے ربیع الاول میں ہر انسان نے سرکار کی محبت میں مختلف طریقے سے پروگرام کیے, لیکن ربیع الاول کا مہینہ ختم ہوا, لیکن اگر میری زندگی میں اگر سنت نہیں آئی, کھانے بھی کھلائے, سب کچھ کیا, لیکن میری زندگی سنت کے مطابق نہیں ہوئی, میں ویسا ہی تھا جو پہلے تھا, کوئی فائدہ نہیں.
एक सहाबी रजी अल्लाह तआला नो जिनका नाम है हजरत अब्दुल्लाह इब्ने जैद इब्ने अब्द रब्बी, जरा ध्यान से सुनना, ईमान ताजा होगा, किसको कहते हैं मोहम्मद रसूलुल्लाह से। ये वो सहाबी हैं कि जब शुरू इस्लाम के अंदर अल्लाह के रसूल ने मशवरा किया था कि भाई नमाज पढ़नी है, लेकिन नमाज पढ़ने के लिए लोगों को मस्जिद में कैसे बुलाएं, कोई तरीका, अजान नहीं थी अभी तक, तो बाज़ सहाबा ने कहा कि हुजूर एक काम करो, ढोल बजाते हैं, नमाज के टाइम पर ढोल बजाएंगे तो लोग आ जाएंगे। फरमा नहीं, ये तो गैरों का तरीका है। किसी ने मशवरे में ये कहा था कि पहाड़ के ऊपर आग जलाएं, लोग देख लेंगे कि आग जल रही है, मालूम हुआ नमाज का टाइम हो गया। फरमा नहीं, ये भी मजूसियों का तरीका है। अलग अलग राय आई, मशवरा फैसला नहीं हुआ। सहाबा रात को घर चले गए। एक सहाबी जिनका मैंने ये नाम लिया ना, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने जैद, वो फरमाते मैं पूरी रात फिक्र में था कि यार मेरे नबी भी परेशान हैं, लोगों को मस्जिद में बुलाना है तो क्या क्या तरीका हो सकता है, इसी फिक्र में सो गए। सलीम भाई, रात को उनको दो फरिश्ते ख्वाब में आए, एक फरिश्ता सर की तरफ था, दूसरा फरिश्ता पैर की तरफ था। तो उस पहले वाले ने पूछा कि इसको क्या तकलीफ है, ताकि उसको फिक्र है कि मस्जिद में नमाज के लिए कोई तरीका हो बुलाने का। तो कहा कि कोई फिक्र की बात नहीं, मैं बताता हूँ। दूसरे फरिश्ते बोले क्या, वो पूरी अजान अल्लाह अकबर से ला इलाहा इल्लल्लाह तक पढ़ के सुनाई। वो सहाबी फरमाते ख्वाब में मैं दोनों फरिश्ते को देख रहा हूँ, एक दूसरे को वो अजान सिखा रहे हैं, मैंने याद कर लिया, मेरी आंख खोली, दौड़े दौड़े सरकार के पास आया, कहा कि आका मशवरे में कोई रात को बात तय नहीं हुई थी, मैं सोया फिक्र में था, खाना नहीं खाया कि क्या होगा, और रात में दो फरिश्ते आते हैं, उन्होंने मुझे ये अजान के कलिमात सिखाए हैं। बोले क्या, आपने पूरी अजान पढ़कर सुनाई, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह ने तुझको पसंद कर लिया, इसको अजान कहते हैं, और तेरा ये ख्वाब कयामत तक के लिए पूरी दुनिया में चलता रहेगा। जब तक सूरज रहेगा, जब तक चांद रहेगा, अजान की आवाज पूरी दुनिया में गूंजेगी और लोग अब्दुल्लाह इब्ने जैद को याद करते थे। यूं फरमाया कि अजान जो है ना, अजान 24 घंटे में कोई सेकंड ऐसी नहीं है, मिनट नहीं कह रहा हूं, कोई सेकंड ऐसी नहीं है कि धरती पर अजान ना होती हो। कभी ऑस्ट्रेलिया में, कभी जर्मनी में, कभी इंग्लैंड में, कभी नेपाल में, कभी चाइना में, और आसमानों पर तो हो ही रही है। अब्दुल्लाह इब्ने ये इनको बहुत फिक्र थी। इनका एक वाक्या में इस तरीके से मैंने पढ़ा, ये सहाबी कि जिनके सदक़े में हमें अजान मिली, और अजान के बारे में एक बात बताऊं, अजान खाली नमाज के लिए नहीं है, ये तो है ही कि भाई नमाज को बुलाने के लिए अजान दी जाए, लेकिन यूं फरमाए कोई आदमी गंभीर बीमारी में हो और उसके पास अजान दी जाए, अल्लाह इफाका देंगे। कोई आदमी बेचैनी और घबराहट में है, दुश्मन हमला कर सकता है, अजान दो। अरे क्या है अजान, इधर बच्चा पैदा हुआ, हुक्म क्या हुआ, एक कान में अजान दूसरे कान, भूल गए हम अल्लाह को बुलाना। ये सहाबी, अजान वाले सहाबी, नाम याद रखना, क्या है, अब्दुल्लाह इब्ने जैद इब्ने अब्द रब्बी। इतनी मोहब्बत थी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जिस दिन पीर का दिन था, रबीउल अव्वल का महीना था, हजरत आयशा का हुजरा था, हजरत आयशा फरमाती है सरकार का चेहरा मेरी गोद में था, आपने आखिरी काम मिसवाक किया था, आपको बार बार बेहोश हो रहे थे, फिर आपको होश आ रहा था, आखिरी दिन था, फजर के बाद का वक्त था, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास दो फरिश्ते अंदर दाखिल हुए, एक का नाम था जिब्राइल, दूसरा का नाम था इज़राइल। जब जिब्राइल अंदर आए तो पूछा कि सरकार अगर आप इजाजत दें तो एक और फरिश्ता आपकी मुलाकात करने के लिए। बोले कौन है, कहा कि इज़राइल। सरकार समझ गए कि इज़राइल जब भी आता है वो तो रूह कब्ज करने के लिए आता है, उसका काम तो मौत लेने का है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि इजाजत है, उनको बुलाइए। ओहो हो, क्या मकाम होगा मोहम्मद रसूलुल्लाह का कि मौत का फरिश्ता भी आपकी इजाजत के बगैर कमरे में दाखिल नहीं हुआ। अंबिया अलैहिस्सलाम की मौत उनकी इजाजत से ली जाती है,
कि अल्लाह आपकी मुलाकात का इंतजार कर रहे हैं, आपकी क्या राय है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो बात कही थी मौलाना, एक तो आपने कहा था कि मैं अल्लाह की मुलाकात से डरता नहीं हूं, लेकिन ये मौत की जो तकलीफ है, सकरात की जो तकलीफ है, ये मेरे अल्लाह से जाके कहो कि कयामत तक आने वाले मेरे हर उम्मती को मौत की जो तकलीफ है वो मुझे दे ली जाए और मेरी उम्मत की रूह आसानी से कब्ज कर ली जाए, बस इतनी मेरी तमन्ना है। वो दोनों फरिश्ते वापस जाते हैं, अल्लाह से कहते हैं आपके नबी तो ये कहते हैं, तो अल्लाह पाक ने कहा जाओ मेरे हबीब से जाके कहो ऐसा नहीं हो सकता, गुनाह कोई और करे और सजा आपको मिले, लेकिन इतना जरूर है कि जब आपने अपनी उम्मत के लिए सकरात की तकलीफ में आसानी की दुआ मांगी है तो मेरा वादा है नबी आपके सदके में आपकी उम्मत की रूह को हम आसानी से कब्ज करेंगे, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये बस ये क्या हुआ था, इंतकाल हुआ, पूरे मदीने में कोहराम बरपा हुआ, बाद सहाबा रास्ते में बेहोश हो गए थे। हजरत उमर ने कहा था कि जो भी ये कहेगा कि नबी का इंतकाल हुआ मैं उसकी गर्दन उड़ा दूंगा। सहाबा बेकाबू हो गए थे। एक सहाबी जिनको मैंने अभी अजान की बात कही नहीं, अब्दुल्लाह इब्ने जैद इब्ने अब्द रब्बी, इनको जब पता चला, इतनी मोहब्बत थी के दिलों में मौलाना, कि जब इनको पता चला कि मोहम्मद रसूलुल्लाह का इंतकाल हो गया तो उन्होंने दुआ में अल्लाह से कहा कि अल्लाह जब दुनिया में मेरे सरकार न रहे तो मैं इन आंखों से फिर क्या देखूंगा, ये आंखें तो आपने मुझे इसलिए दी थी कि मैं मेरे सरकार को देखूं, मैं बीमार होता था आता था सरकार के पास मुझे शिफा मिल जाती थी, मुझे कोई तकलीफ होती थी आता था मैं सरकार के पास मुझे राहत मिल जाती, अब सरकार न रहे तो मेरी आंख का क्या फायदा, मुझे दुनिया नहीं देखनी है, सरकार नहीं रहे, बस इनकी दुआ थी, अल्लाह ने उसी वक्त उनकी आंख वापस ले ली। मरते दम तक हुजूर की मोहब्बत में अंधे रहे, अचानक उनकी दुआ के वक्त सरकार नहीं रहे तो आंख, अब आंख दुनिया के मकान खाने पीने ये क्या, सरकार न रहे तो आंख क्या देखे, मोहब्बत। मेरे अजीज भाइयों, मैं आपसे अर्ज कर रहा था लकद मन्नल्लाहु अलैल, अल्लाह ने बहुत सारी नेमतों से माला माल किया, करोड़ों में, यही से मैंने बात शुरू की, लेकिन किसी नेमत के बारे में अल्लाह पाक ने ये नहीं फरमाया कि हमने तुम्हें ईमान देकर एहसान किया, माँ बाप देकर एहसान किया, दौलत देकर एहसान किया, किसी भी नेमत के बारे में ऐसा नहीं कहा। ईमान के बारे में भी ये नहीं कहा कि देखो हमने तुम पर बहुत बड़ा एहसान कर दिया। एक नेमत ऐसी दी है अल्लाह ने जिसे देकर अल्लाह पाक ने कुरान में फरमाया कि लोगों हमने तुम पर एहसान किया, लकद मन्नल्लाहु अलल मुमिनीन इज बअथ फीहिम रसूला। मन्ना अरबी जुबान का लफ्ज है, इसका मतलब ये होता है लोगों अल्लाह ने तुम्हें रसूल देकर, पैगंबर देकर, मोहम्मद को देकर तुम्हारे ऊपर बहुत बड़ा एहसान कर दिया, जब तक ये नहीं थे लोगों को कुछ पता नहीं था हलाल क्या है, हराम क्या है, जायज क्या है, नाजायज क्या है, लोग औरतों को जिंदा दफन कर दिया करते थे, पड़ा हुआ खून चाट लिया करते थे, जुल्म आम था, जीना आम था, सरकार आए और उन्होंने तुम्हें जिंदगी गुजारने का तरीका सिखाया। बहुत मेहनत के बाद मेरे अजीज भाई, और शायद ये 6 या 8 महीने के बाद मस्जिद में आया हूं, एक वाक्य सुनाता हूं। बहुत मेहनत के बाद ये इस्लाम हम तक पहुंचा है। शुरू शुरू में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मर्तबा घर से निकले तो हजरत अम्मार इब्ने यासिर रदी अल्लाह तआला अन्हु, अम्मार की मां का नाम हजरत सुमैया है, हजरत यासिर की बीवी है, इस्लाम में सबसे पहली शहादत इनकी हुई है हजरत सुमैया रदियल्लाहु अन्हा की। उलमा ने लिखा है कि ये बुढ़िया थी, 80 साल से ऊपर उनकी उम्र थी हजरत सुमैया रदियल्लाहु अन्हा। अल्लाह के रसूल जब निकलते थे वहां से और देखते थे कि अम्मार पर बहुत जुल्म हो रहा है, यासिर को लोग बहुत मार रहे हैं,
तो आप रोते रोते यूं कहकर चले जाते थे, इस्बिरु या अहले यासिर, इस्बिरु या अहले यासिर, फइन्ना मौइदकुम अलजन्ना। ए यासिर की औलाद, सबर करो, सबर करो, मैं देख रहा हूं तुम्हारी तकलीफ हो, लेकिन मैं वादा करता हूं तुम मेरे साथ जन्नत में होंगे। ये कहकर आप वहां से गुजर जाते थे, छोड़ा तो सकते नहीं थे, पूरा मक्का टूट पड़ा था। हजरत यासिर के बारे में मैंने ऐसा पढ़ा था कि उसके मालिक ने 4 ऊंट खरीदे, नर ऊंट, मजबूत। एक ऊंट से इनका एक पैर बांध दिया था, दूसरे ऊंट पर दूसरा पैर बांध दिया था, एक हाथ से 4 ऊंट ऐसे बांध दिया था चारों तरफ, और चारों तरफ चारों सिम चारों ऊंट को दौड़वा दिया। एक पैर में जंजीर, दूसरे पैर में जंजीर, इधर 2 ऊंट, इधर 2 ऊंट, और चारों ऊंट को इनके टुकड़े हो गए जिंदा। सरकार देख रहे थे और आप फरमा रहे थे, इस बिरू या अहल यासिर, सबर करो, इस्लाम के लिए हो रहा है, हमें थोड़ी तकलीफ आ रही है मेरे भाइयों। और जब ये तकलीफ देते देते थके नहीं ने, तो हजरत सुमैया रजी अल्लाह तआला अन्हा से अबू जहल ने कहा था, दुश्मना ने खुदा ने लोगों ने ये कहा था कि एक मर्तबा कह दे कि मूर्ति से भी जरूरत पूरी होती है। मेरे भाइयों, अपने ईमान को संभालो। इस वक्त हमारे मुल्क में बड़ी सोची समझी स्कीम के तहत आसानी से हमारे ईमान को छीना जा रहा है और हमें पता भी नहीं चल रहा है। कुरान में 4 पारे में अल्लाह क्या फरमाते हैं, हा अंतुम उलाई तुहिब्बुनहुम वला युहिब्बु, लोग अपने अपने इलाके के लोगों को, सरकार को, इसको उसको खुश करने के लिए, कि इसमें क्या हुआ, राखियां भी बांध रहे हैं, प्रोग्रामों में भी जा रहे हैं। याद रखो, ईमान में कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं है। जो बात कहने ही वो मैं डंके की चोट कहूंगा। कल डाभेल के मुफ्ती साहब से मैंने बात सुनी, ईमान इतनी बारीक चीज है कि एक मर्तबा भी इधर से उधर हुआ, एक मर्तबा भी, जिंदगी भर की नमाजें गई, जिंदगी भर के रोजे गए। यहां तक फरमा, एक आदमी ने हज किया और कोई शिर्क का काम हो गया, कोई कुफर का काम हो गया, समझो मेरी बात, तो सारी नमाजें गई, वापस हज भी करना पड़ेगा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब वहां से गुजरे तो सुमैया से कहा जा रहा, एक मर्तबा कह दो कि मूर्ति से भी काम होता है। उसने थूक दिया मुंह पर हजरत सुमैया बुढ़िया ने, उसको गुस्सा आया और उसने एक बर्छा निकाला बाला, और हजरत सुमैया रजी अल्लाह अन्हा के शर्मगाह में इतनी जोरों से मारा था, आपने तड़प कर वहां जान दे दी। फिर आपने फरमाया था, इस्बिरु या अहले यासिर फइन्ना मौइदकुम अलजन्ना। ए यासिर की औलाद, सबर करो। मेरे भाइयों, मैं आपको वाकया सुना कर कहता हूं, कल हमें सुमैया के सामने खड़ा होना है। कितना जुल्म करेंगे लोगों पर, कितनी गिबतें करेंगे, कितना झूठ बोलेंगे, कितनी वादा खिलाफी करेंगे, कितने अल्लाह को धोखा देंगे। हमें अल्लाह के सामने खड़ा होना है। और अभी मैं सुबह सुबह पढ़ रहा था, वक्त भी हो गया, सुनो आखिरी बात, कि जब तकलीफ देते देते तंग आ गए कि ये लोग ईमान नहीं छोड़ेंगे, तो आखिरी काम क्या किया था मौलाना कुफार ने मालूम है क्या किया था? आखिरी काम, इनको सबको जेल में डाल दिया था। शैबे अबी तालिब 3.5 साल, कितने साल, और हमारे यहां जेलों में तो खाना भी मिलता है, रोटी भी मिलती है, अरे बोलो, पानी बंद कर दिया, खाना बंद कर दिया। 3 साल तक बनी हाशिम कैद में रहे, उसमें मोहम्मद रसूलुल्लाह थे, सहाबा थे, छोटी छोटी औलादे थी। और मैंने किताबों में पढ़ा है कि हालत, भाई बच्चे हैं, भूख की वजह से इतने बिलबिलाते थे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक चमड़े का टुकड़ा था, चमड़ा होता है ना, चमड़ा, उसको गर्म करते थे
और उसमें से चमड़ा पिघल कर जो पानी निकलता था वो इन छोटे बच्चों को पिलाया जाता था, फिर भी उनकी जान नहीं बचे तो कितने तो ऐसे ही शहीद हो गए। ए मेरे भाइयों, ये इस्लाम बड़ी मेहनतों के बाद और बड़ी मुजाहदों तक हमारे तक पहुंचा है, हमें इसको आगे तक ले जाना, हमें इनको अपनी औलादों तक ले जाना। आखिरी बात सुनाता हूं ताकि आपको आज की मेरी पूरी बात का मतलब समझ में आ जाए। अल्लाह ताला ने कुरान में एक नबी का किस्सा बयान फरमाया है, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम। ये कौन है मालूम है? हजरत याकूब अलैहिस्सलाम, ध्यान से सुनना है, बहुत 5 मिनट में बहुत काम की बात, अपने दिमाग में उसको लिख लेना। याकूब अलैहिस्सलाम वो है कि जिनके अब्बा हजरत इसहाक ये अल्लाह के नबी थे, और हजरत इसहाक के भाई हजरत इस्माइल अल्लाह के नबी थे। समझना मेरी बात, कौन? याकूब अलैहिस्सलाम। इनके अब्बा कौन? इसहाक। वो क्या थे? अरे बोलो, अल्लाह के नबी थे। और याकूब अलैहिस्सलाम के दूसरे चचा हजरत इस्माइल, वो क्या थे? अरे बोलो, अल्लाह के नबी। याकूब अलैहिस्सलाम के अब्बा, याकूब अलैहिस्सलाम के चचा और याकूब अलैहिस्सलाम के दादा हजरत इब्राहिम, ये तो नबी नहीं, नबियों के दादा थे, नबी के नबी। कैसा खानदान होगा? अरे नबी का खानदान कैसा होगा? कितने नेक होंगे, पूरा खानदान नबी। और याकूब अलैहिस्सलाम के अब्बा खाली नहीं, चचा नहीं, दादा नहीं, उनका बेटा हजरत यूसुफ ये भी अल्लाह के नबी थे, है कि नहीं? अरे हमने यहां रमजान में 5 साल तक तफसीर की है सूरह यूसुफ की। तो कैसा खानदान? दुनिया का सबसे मुबारक खानदान नबियों का है। कौन? याकूब अलैहिस्सलाम। ध्यान से सुनना, मैं बहुत काम की बात सुनाना है आगे। याकूब अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी, इनके अब्बा का नाम इसहाक अल्लाह के, इनके चाचा हजरत इस्माइल अल्लाह के, इनके दादा हजरत इब्राहिम, और बाइबल की रिवायत के मुताबिक इनके एक और भाई थे, बाइबल की रिवायत है, यहूदा नाम था, ये भी अल्लाह के नबी, और उनका बेटा हजरत यूसुफ ये भी, अरे बोलो, अल्लाह के नबी। बाप नबी, बेटा नबी, चचा नबी, दादा नबी, ये मर रहे, दुनिया से जा रहे। कौन? याकूब अलैहिस्सलाम। ये दुनिया से जा रहे, सकरात का वक्त था। इसको कुरान ने नकल फरमाया, कुरान करीम फरमाता है, कुंतुम शुहदा इद हज़र याकूब अल मौत। दुनिया ने, कुरान करीम ने इस नबी की मौत का वाकया कुरान में नकल फरमाया कि देखो देखो, ये एक ऐसा आदमी है जिसका पूरा खानदान नबी था, अब ये दुनिया से जा रहा है। तो उन्होंने ये कहा कि मेरी सारी औलाद को बुलाओ। किसने? मैं देखो धीरे धीरे कह रहा हूं ताकि आपको समझ पड़े। किसने बुलाया? याकूब अलैहिस्सलाम। अपने बच्चों को, नवासे, पोते, सबको बुलाया, सबको बुलाओ, सब आ गए। अब मौत के वक्त क्या होता है कि आदमी थोड़ी देर बेहोश होता है, फिर होश में आता है, तो पूरी रात बैठे रहे लो कि क्यों बुलाया है भाई। आदमी आखिरी मरतबा बुलाता है, कोई ना कोई वसीयत होती है कि भाई ये मकान है नहीं, ये माल है नहीं, यूं करना नहीं, यूं करना नहीं। إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي الله أكبر إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي 12 घंटे तक सकरात में रहने के बाद सुबह सुबह में ये याकूब अलैहि सलाम, जो खुद नबी थे, जिनके अब्बा नबी थे, जिनके चचा नबी थे, जिनके दादा नबी थे, और जिनका बेटा भी नबी था, जिनका जिक्र कुरान में है, जिनके बेटे के नाम की पूरी सूरत कुरान में है, और जिनके दादा के बारे में तो मोहम्मद रसूलुल्लाह ने यूं फरमाया था कि मुझे अल्लाह ने मेरे दादा इब्राहिम की दुआ के सदके में दुनिया में उतारा है, अना दुआ समरती अबी इब्राहिम, ये वो खानदान था। लेकिन इतना बड़ा आदमी, इतना नेक आदमी, जिनके खानदानों में रसूल ही रसूल थे, एक मरते मरते क्या कर रहे अपने औलाद से, अरे बोलो क्या कर रहा था? एक सवाल किया अपनी औलाद से कि मेरे मरने के बाद तुम्हारे खाने का ने, तुम्हारे दुकान का ने, तुम्हारे बच्चों का ने, ये ने, एक जवाब दो मुझे, मैं जा रहा हूं यहां से, एक जवाब दे दो, मैं दुनिया से जा रहा हूं। मा ताबुदून मिन बादी, मेरे बाद तुम किसकी इबादत करोगे, मेरे बाद औलाद किससे मांगोगे, मेरे बाद बीमारी से शिफा किससे मांगोगे,
मेरे बाद इज्जत किससे मां बताओ, ये एक सवाल किया था किसने। अच्छा मेरे को जब मैंने तफसीर में ये पढ़ा तो मेरे दिमाग में एक बात आई, यार नबी है, इनका बेटा नबी है, इनके चचा नबी है, दादा, इसको ये फिक्र है। तो सवाल वहां लिखा है रुहुल मानी में कि क्या याकूब अलैहि सलाम को ऐसा था कि मेरे मरने के बाद ये मेरी औलाद मुर्तद हो जाएगी, ईमान छुया ये था? पर मैंने ऐसा नहीं था, असल में था कि याकूब अलैहि सलाम मिस्र में रहते थे, मिस्र, और उस जमाने में मिस्र जो था वो कुफ्रिस्तान था, मूर्ति की पूजा होती थी, लोगों ने सूरज को खुदा बनाया था, चांद को, पत्थर को खुदा मानते थे। तो याकूब अलैहि सलाम को फिक्र हुई कि हमारी कौम मुसलमान तो लघुमती में है, थोड़े है भारत में है, पूरे इस वक्त का जो भारत का नक्शा है ना, याकूब अलैहि सलाम के जमाने में मिस्र ऐसा ही था, 20% है हम लोग यहां, 18% है, बाद जगह 14% है ना, हम लोग कुफर ही कुफर है। तो फिक्र हुई मैं चला जा रहा हूं तो फिर मेरे बाद अगर मेरी औलाद भी इन जैसे राखड़ी बांधते हो जाएगी तो क्या हुआ, इनके गणपति के प्रोग्राम में खाली हमने गए थे, डाबेर के चीफ जस्टिस काजी ने कहा कि ईमान का खतरा हुआ, इसी मजहब के धार्मिक प्रोग्राम में आप उनको खुश करने के लिए जा रहे हो, वहां शिर्क हो रहा है, वहां शिर्क हो रहा है। इंटरनेशनल स्कूलों में भेजो शौक के साथ, लेकिन वहां राखड़ियां भी बंधाई गई। अच्छे किस्से वाले मौलाना बहुत अच्छे लगते हैं। ईमान मेरे भाइयों बड़ा कीमती है, और हमारे जितने बुजुर्गाने दीन इस वक्त उनका कहना यह है कि अगर ऐसी जगह जहां हमारा ईमान महफूज नहीं है तो हमारी औलाद अनपढ़ रहेगी ना तो वो चलेगा, लेकिन उसका ईमान का कोई सौदा नहीं होगा। इذ قال لبنيه ما تعبدون, याकूब अलैहि सलाम ने क्या पूछा, मैं ये तो मैं तो कुरान में है ना, ये पहले पारे में है ना, इذ قال لبنيه, ये मेरे औलाद छोटे छोटे बच्चे भी थे, बताओ मैं दुनिया से जा रहा हूं, मेरे बाद तुम क्या करोगे? तो सबने कहा कि अब्बा, दादा, नाना, सब थे बच्चे, तुम क्यों फिक्र कर रहे हो? قالوا, सबने कहा, نعبد إلهك و إله آبائك إبراهيم و إسماعيل و إسحاق إله واحد, कुछ फिक्र मत करो, तुम्हारे खुदा इब्राहिम के खुदा ईसा, हम तो एक ही खुदा की बात करो। जब तसल्ली हो गई और जैसे ही याकूब ने सुन लिया कि मेरी औलाद अल्लाह के साथ कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगी, फिर अल्लाह से कहा कि ला इलाहा इल्लल्लाह, सर रख दिया, रू निकल गई। अल्लाह ने यह किस्सा कुरान में लिख कर बताया, तुम्हें अल्लाह ने जितनी तरक्की दी है, फिक्र इस बात की हो कि हमारी औलाद, बोलो भाई, ईमान के साथ कोई सौदा नहीं करेंगे। ये है रबीउल अव्वल का सबक, ये है रबीउल अव्वल का महीना। याकूब अलैहि सलाम को फिक्र यही थी, इसलिए मेरे अजीज भाइयों, मेरे अजीज भाइयों, खाली हां कि भाई तो उसके लिए हमें अपनी औलादों के साथ घर में ईमान का तज़किरा करना पड़ेगा, उसको तालीम के हलकों में बिठाना पड़ेगा। हमारे आपको मालूम है, मेरा सर्वे ये है कि हमारे आंबोली के 40% बच्चे मकतब में नहीं जा रहे, मेरा सर्वे 40% बच्चे जिनका कुरान पूरा नहीं हुआ है। मोटा वराचा हफ्ते में एक दिन जा रहे हैं हम लोग, 350 मस्तूरात जुड़ रही है, उसमें कितनी मस्तूरात तो ऐसी है जो 65 साल से ऊपर है, वो कुरान सीख रही है। अभी मंगल की मजलिस में एक 8 साल की लड़की 70 साल की औरत को सूरह फातिहा सिखा रही थी। इधर उधर की बातों में मत रहो, काम करना है, हमें तो काम करना है। मेरे अजीज भाइयों, इस्लाम की हिफाजत करनी है तो हमें अपने औलादों को ईमान की हिफाजत के लिए मदरसों में इस्लाम की जो बातें हैं उन तक पहुंचानी पड़ेगी, वरना दुश्मन हमारे ईमान के ताक में पड़ा हुआ है। अल्लाह से हम दुआ करते हैं कि अल्लाह, हमारा ईमान तो कमजोर है, हम तो कमजोर है, तेरे नबी याकूब अलैहि सलाम जितना जलीलुल कदर नबी मरते मरते अपनी औलादों की फिक्र कर रहा है, हमें कितनी फिक्र करने की जरूरत है। अल्लाह इन कही हुई बातों को सबसे पहले मुझे और आप तमाम को अमल की तौफीक नसीब फरमाए। दो ऐलान खास तौर पर कर रहा हूं,
पहला ऐलान ये है, पिछले 5 साल से हम लोग अलग अलग मस्जिदों में से एक ऐलान कर रहे हैं, लेकिन प्रैक्टिकली तौर पर हमारी मां बहनें उसको समझने के लिए तैयार नहीं है। पहला ऐलान वो क्या है, बार बार हमारे बुजुर्गाने दिन ये कह रहे हैं कि हमारे मोहल्ले में जो एक फकीर लोग आते हैं ढोल तमाशे लेकर कैसेटे बजा बजा के तंदुरुस्ती की हालत में, जिनके हाथ भी तंदुरुस्त है पैर भी तंदुरुस्त है, अब उसको लोग दिए जा रहे हैं 20 रुपए 50 रुपए सदके के नाम के। याद रखो ये गुनाह का काम है। जिन्होंने इसको धंधा बना रखा है, कोई आदमी बीमार है लाचार है कभी कभी आता है उम्र रसीदा है तो अलग बात है, जिन्होंने कि भाई मंगल को आंबोली में पीर को कठोर में फिर ये और अजीब, आप अंदाजा लगाओ हमारी बस्ती में कितनी ऐसी बहने होगी जिनके पास गैस के बोतल भराने के पैसे नहीं। इसको समझो यार, क्या ये सदका देने से गुना होगा, गुना सवाब नहीं मिलेगा। सदके देने की भी कायदे इस्लाम ने बयान के, कहां सदका दिया जा सकता है। कोई भी आया हमने 10 रुपये, अब तुम्हारी जैसे 20 जगह पर हो गया उसको 200 रुपये मिले तो क्यों हलाल रोजी कमाएगा। और ये लोग गैर मुस्लिम हमको यूं कह रहे हैं कि 100 में से 90 लोग फकीर जो होते हैं मुसलमान होते हैं, 100 फकीर में 90 फकीर मुसलमान। इसको समझिए, सदके का एक डब्बा बनाओ अपने घर में, अपनी औलाद के पास रुपया 2 रुपया 5 रुपया 10 रुपया जो ताकत वो डालो, और महीने दे महीने के बाद अपने इलाके के उलमा अपने इलाके के जिम्मेदारों से पूछकर अलग अलग जगह पर उसको दे सकते हैं, उसके तरीके हैं। एक दूसरा ऐलान मेरे भाइयों, खास तौर पर आज मेरा यहाँ आना इसी मकसद से हुआ है। हम लोग जानते हैं पिछले 2-3 महीने से मुसलसल हम अपनी दुआओं में जिनको याद करते हैं, हमारे खास मुरब्बी मुशफिक यूनुस भाई के अहलिया काफी वक्त से अलील है, शिफा होने के करीब है। देखो मैंने अभी आज का बयान यही था कि सब कुछ अल्लाह के हाथ में, हम अल्लाह से खैर मांगे, हम अल्लाह से आफियत मांगे। इनके लिए खास तौर पर, और भी हमारे अजीत भाई के भाई गफ्फार भाई बीमार हैं और अली भाई भी बीमार चल रहे हैं और भी बहुत सारे लोग बीमार हैं। एक बहन को कैंसर का रिपोर्ट कल ही आंबोली में से आया था उनका फोन। मेरे भाइयों हम तमाम के लिए आज दुआ करेंगे, अल्लाह तमाम को शिफाया कामिला आजिला मुस्तमिर्रा दाइमा अता फरमाए। और मेरे भाइयों हजरत याकूब अलैहि सलाम की दुआ याद रखना, मरते मरते एक ऐसा आदमी जो खुद नबी था, जिसका बेटा नबी था, जिसका बाप नबी था, जिसका दादा नबी था, जिसका चचा नबी था, ये फिक्र करके गया है। हम अपने अपने बस्ती में अपने अपने मोहल्ले में मस्तूरात की तालीम अलग अलग मोहल्ले में होती है, वहां भी अपनी माँ बहनों को भेजें। और जो है पीर के दिन, कब वो पीर के दिन होता है, पीर के दिन जो है यहाँ जो है इसमें भी होता है हमारे सलीम भाई के बाजू वाले हॉल के अंदर, उसमें भी हर जगह मोहताज बनकर अपनी माँ बहनों को भेजें। देखो मेरे भाइयों इससे बहुत अच्छी कारगुजारियां आ रही है। पिछले पीर के अंदर 3 बहनों ने यह कहा कि पहली मरतबा हमने वजू का तरीका सीखा, पहली मरतबा, हमको पता नहीं था कि वजू में मसा करना जरूरी है। अल्लाह पाक हमको उस कहने सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। वा आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।